क्या है भाई लोग, वेलकम बैक टू माय चैनल DDR इंडिया और मैं हूँ इमरान रसूल। हाँ देख रहे हो। तो भाई आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक ऐसी तगड़ी वाली आवाज़ जो है साउंड का बाप। भाई साउंड का बाप है, मज़ा आ जाएगा भाई आवाज़ सुन के। तो भाई देखो इस चीज़ के लिए देख रहे हो ना, मेरे पीछे बीस्ट खड़ी हुई हैं दो। और भाई ये सच में ही जो है वो बाप है साउंड का, क्योंकि ये है पुरानी 10R। इसकी मैंने एक वीडियो और बना के डाली हुई है, तो भाई वीडियो देख लेना, आवाज़ सुन लेना, इसके बारे में जान लेना। ये है एनिवर्सरी एडिशन, और एनिवर्सरी एडिशन जो था कैसे आया था वो मैंने वीडियो बना रखा है, लिंक डाल दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। तो भाई देखो अब मैं आपको सबसे पहले इसके बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। उससे पहले आप देख लो इसके सिनेमैटिक शॉट, फिर उसके बाद भाई जिसके लिए वीडियो बना रहा हूँ ना, जिस चीज़ के लिए बना रहा हूँ वही चीज़ सुनाऊंगा आपको, मतलब आवाज़ के लिए, क्योंकि ये साउंड की बाप है इसलिए। तो पहले भाई सिनेमैटिक देखो इसके, फिर उसके बाद जो है मैं इसकी आवाज़ सुनाऊंगा तगड़ी वाली, और उसकी के साथ आवाज़ सुनाएंगे अपनी टाइग्रेस की भी। तो पहले सिनेमैटिक एंजॉय करो, फिर उसके बाद इसकी आवाज़ सुनाऊंगा, और फ्लाई बाई भी देखेंगे इसकी आज तगड़ी वाली। ठीक है, सिनेमैटिक देखो। तो भाई देखें आपने सिनेमैटिक, भाई पसंद आए हो सिनेमैटिक शॉट 10R के, तो भाई लाइक का ठोक देना फटाफट, और सब्सक्राइब कर ले। देखो जो भाई मेरे नए हैं ना मेरी वीडियो पे, तो वो सब्सक्राइब कर लो जल्दी से और शेयर कर दो वीडियो को फटाफट। और अब आ गई है बारी भाई इसकी बुम्बार्ड वाली आवाज़ सुनने की। ओए बुम्बार्ड भाई मज़ा आ जाएगा तुम्हारी कसम। ये 30th एनिवर्सरी एडिशन था 10R का, जिसके ऊपर मैंने वीडियो बना के डाली हुई है पहले से ही, तो आप वो देखना ज़रूर। बाकी आवाज़ और फ्लाई बाई आज मैं आपको सुनाने वाला हूँ, और ऐसी ख़तरनाक वाली आवाज़ इसकी है भाई। ऐसी प्रोजेक्ट इसके अंदर लगा हुआ है, पहले लगा हुआ था ऐसी CRT कार्बन वाला छोटी कैन, इससे भी छोटी कैन लगी हुई थी। अब थोड़ा सा जो है वो थोड़ा सा बड़ा मफलर लगा दिया है इसमें। तो भाई आवाज़ सुनाई जाए क्या बोलते हो भाई? आवाज़ तो सुना दूँगा, मगर जल्दी से लाइक कर दो पहले इसी बात पे, क्योंकि अगर लाइक नहीं करोगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा यार। देखो क्योंकि एप्रिसिएशन मुझे मिलता है यार, आप लोग इतना सारा प्यार देते हो मुझे, और भाई बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं, कमेंट भी करके मुझे बताना कि इसकी आवाज़ कैसी लगी। और इससे पहले जो मैंने वीडियो बना के डाली थी हायाबुसा वर्सेस दूसरी वाले हायाबुसा, उसमें भी बहुत सारे कमेंट आए थे मेरे पास भाई, बड़े फनी। तो आओ पहले इसकी आवाज़ सुनते हैं फटाफट, फिर उसके बाद बाकी का काम करते हैं ना। आ जाओ। भाई आइडल में ऐसी आवाज़ है, आइडल में तू क्या ओ भाई बम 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 पटाखा। ये इधर आओ। ये अभी इतना सा टोटल दिया है मैंने, सिर्फ इतना सा, और सोचो पूरा दूंगा तो क्या होगा भाई। एक करके ट्राई करते, थोड़ा सा भी गर्म हो तो भाई। पीछे जाओ, पूरा आना चाहिए। दोबारा कानों में से यार
ओए भाई इसी बात पे कमेंट कर दो फटाफट, तगड़े वाले कमेंट कर दो। अगर आवाज़ इसकी पसंद आई है ना तो भाई सब्सक्राइब करो और लाइक करना। अगर आवाज़ इसकी पसंद आई है भाई, देखो 10R की खातिर, एनिवर्सरी एडिशन की खातिर आपको लाइक और शेयर करना पड़ेगा ज़रूर। और अब बारी आई है भाई इसकी फ्लाई बाई की। अब फ्लाई बाई दिखाएंगे इसकी। भाई खाली रोड पड़ा हुआ बिल्कुल, जानबूझ के हमने वाला रोड चुना है जिससे हम फ्लाई बाई आराम से दे सकें भाई साहब। तो अब बारी आ गई फ्लाई बाई की, तो फ्लाई बाई अभी रिकॉर्ड करते हैं, देखते हैं, ठीक है चलो। भाई साहब भाई ये पहला गेयर भी ख़त्म नहीं हुआ था, पहला गेयर पूरा ही नहीं हो पाया भाई, रोड छोटी सी, अब क्या करें। मगर एक बात बताऊं भाई, अगर देखो वीडियो पसंद आई हो ना तो भाई शेयर करना दबा के, और लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना भाई। तुम्हारे लिए इतना रिस्क उठा रहा हूँ मैं यार, इतनी तेज़ तेज़ भगा रहा हूँ। तो भाई ऐसा करते हैं, ये हेलमेट उतारते हैं फिर बात करते हैं आमने सामने। कुछ कह रहे हो क्या भाई? ओ भाई साहब, ये क्या भाई सुनी आवाज़ सुनी? ओए कितनी तगड़ी आवाज़ थी यार, मेरे तो कानों में से झनझनाटे निकल गए, झनझनाटे भाई। अच्छा देखो इसी बात पे जो है, किसी को बाइक अगर ये अच्छी लगी हो तो भाई लाइक ठोक दो यार। बाइक मतलब वीडियो भी अच्छी लगी हो तो लाइक ठोक दो फटाफट। और इसके साथ जो हमने फ़ोटो शूट किया है, जो फ़ोटोज़ खींचे हैं, वो मिलेंगे आपको इंस्टाग्राम पे। तो भाई इंस्टाग्राम पे जाके मुझे फॉलो कर लो फटाफट, आईडी आ रही है आपके सामने। इंस्टाग्राम पे आपको फ़ोटो मिल जाएंगे सारे बाइक्स के, जितने भी शूट वूट मैं करता हूँ हमेशा उन सब के फ़ोटो मिल जाएंगे आपको। तो जल्दी से मुझे फॉलो कर लो इंस्टाग्राम पे। और भाई देखो अब बारी आ गई है हायाबूसा की आवाज़ सुनाई देंगी, क्योंकि भाई देखो वो है तो इस बेचारी की भी आवाज़ सुनाई दे रहे हैं। वैसे इसके आगे उसकी आवाज़ कुछ नहीं है, मगर थोड़ी सी सुनाई दे रहे हैं आवाज़ इसकी भी यार, सुनाना तो बनता ही है ना भाई। आ जाओ भाई आ जाओ, कर दो काम को। तो वैसे हम अभी यहाँ पर आए थे, खाली रोड है ये वाला, मगर थोड़ी बहुत बाइक वगैरह निकलती रहती हैं यहाँ से भी। तो भाई अब आ गई अपनी बूशा की बारी, कर दो स्टार्ट कर दो। थोड़ी सी आवाज़ इसकी भी सुन लो यार, ये बेचारी गरीब सी आवाज़ की कम है। भाई पटाखे तो वैसे ये भी मारती है एक साइलेंसर से। थैंक यू भाई। भाई देखो लोगों को तो मज़ा आ रहा है, आपको भी मज़ा आ रहा होगा भाई, होप करता हूँ, क्योंकि आवाज़ सुनाई आपको हायाबूसा की भी, 10R की। स्पेशली मैं 10R के लिए आया था यहाँ पे, और ये है 2015 मॉडल है ना, 2015 मॉडल 10R है भाई, ये एनिवर्सरी एडिशन। तो इसकी वीडियो किसी ने अगर नहीं देखी तो फटाफट देख लो और कर दो लाइक और सब्सक्राइब यूट्यूब पे, ठीक है। तो भाई अब मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ, आज के लिए इतना ही था। अगली भी एक धमाकेदार बढ़िया सी वीडियो बनाने की मैं सोच रहा हूँ, एक तगड़ी वाली, ऐसी तड़कती भड़कती जवानी वाली। तो भाई कर लो सब्सक्राइब, मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ। जब तक के लिए सलाम, नमस्ते, आदाब, बाय बाय, सत श्री अकाल, DDR ब्रो, बाय बाय।